स्वागत है। और वीडियो देखने से पहले आपका चैनल को हेलो भाई, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको और वगैरह नहीं प्यार है कि और कमेंट करके बताइए कैसे 2000 का जोड़ा और लक्के लुक्के भी हैं नहीं लड़के नहीं है। और बजीज पैरेट ये भी उतने ही गए 500 रुपये जो 350 बजीज पैरेट का आप तो मेरे को 400 का दीजिए। और ये छोटे ले ये 300 रुपये का 300 ये कौन से ये लक्के हैं और उड़ने वाले का ये कितने का पेयर है लक्कों का? लक्कों का 800 रुपये का और ये उड़ने वो 400 का। निकाल के दिखाना भी उड़ते तो नहीं है? उड़ जाते हैं। मतलब ये कितने का पेयर है? ये ला ये एक ही होता है। कौन सा? कितने का ये पेयर? पेयर नहीं है इसका? ये 800 रुपये का जोड़ा होता है। अरे नसल सिराजी सिराजी है। और ये ली ये वैसे उड़ने वाले 200 रुपये का। ये नस्ल इसकी कौन सी है? ये भी सिराजी है। ये कितना? ये 200 रुपये का। नहीं नस्ल इसकी कौन सी है? और ये ला लड़के में नस्ल कौन सी है? अलग अलग है ना? देखिए और ये और क्या क्या पैरेट मिल सकते हैं आपके पास? और अकेली वगैरह मिल जाएंगे। फिश और कुछ पिंजरे पिंजरे सब कुछ है ना? नंबर बता देना अपना। 7837 4243 4243। अच्छा, और भाई दुकान कहाँ पड़ती है? ये लक्कड़ बाजार में। लक्कड़ बाजार पूरा एड्रेस? खान की छुट्टी लक्कड़ बाजार लुधियाना। अच्छा, बोर्ड नहीं है का? बोर्ड नहीं बाहर है? ठीक है भाई।